मैं सदन को अवगत कराना चाहती हूँ कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी यदि भारत के संविधान में महिलाओं को आरक्षण की व्यवस्था नहीं दिए होते तो आज महिलाओं को यहाँ तक पहुँचने का मौका नहीं मिला होता। यही नहीं, इसी सदन में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने उस पन्ने को फाड़कर फेंक दिया था जिसमें लिखा हुआ था स्त्री शूद्रो विद्या नाध्यताम, स्त्री शूद्रों को ज्ञान देना नहीं चाहिए। किंतु बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने लोकसभा में महिला कोड बिल पास करा करके महिलाओं को अधिकार दिलाने का काम किया था। आज मैं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के कृत्यों का नमन करती हूँ, जिनके बदौलत महिलाओं को आगे बढ़ने का मौका मिला। पंच से लेकर प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति तथा यही नहीं, महिलाओं को कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका में जो उनको आगे बढ़ने का मौका मिला है, ये बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के बदौलत मिला है। मैं अनुसूचित जाति की हूँ, महिला हूँ, मैं बार बार नहीं बोलती, मुझे बोलने का अवसर दिया जाए। मैं आपसे आग्रह करना चाहती हूँ, मैं कहना चाहती हूँ सभापति महोदय कि जब हमारा देश आजाद हो रहा था, आजादी में गरीब, अनुसूचित जात, पिछड़ी जात, अल्पसंख्यक, अनुसूचित जात, पिछड़ी जात, जनजात, अन्य समाज के लोगों ने भी अपने को बलिदान होकर के देश को आजाद कराने का काम किया था। उनको भी एक आशा था कि हमारा देश आजाद होगा तो हम भी आजाद होंगे, हमको भी 2 जून की रोटी मिलेगी, तन पर कपड़ा होगा, रहने के लिए मकान होगा, खेती के लिए जमीन होगी। लेकिन बड़ी दुख के साथ कहना पड़ता है कि आजादी के 38 साल बीत जाने के बाद आज भी 30% लोग